लोग कैसे हो, खैरियत से हो, ठीक ठाक हो। तो ये लाइमलाइट का 2 पीस सूट है और इसको हमने किस तरह से स्टिच करवाया, बिल्कुल सिंपल सा ही करवाया क्योंकि इसमें सारे जो ये प्रिंट है ये ख़ुद ही इस डिज़ाइन को खूबसूरत बना रहा है। तो इसका हमने इस तरह से थोड़ा सा वी कट बनाया हुआ है और सिर्फ पाइपिंग लगाई हुई है और ये इसका अपना प्रिंट है। और दामन पे हमने भी 2 लेसेस के साथ अटैच किए, एक पाइपिंग के साथ, एक सेंटर लेस के साथ। और ये इसका सिंपल ट्राउज़र है। आजकल थोड़े से बड़े पांचों वाले ट्राउज़र, तो इसी वजह से हमने भी थोड़े से बड़े पांचों वाले ट्राउज़र ही स्टिच करवाए और ये इसके साथ दुपट्टा मैच किया है। तो ये देखिए इसका पूरा लुक देखिए। अब दूसरा सूट देखें, ये भी लाइमलाइट का 2 पीस सूट है। इसके साथ दुपट्टा हमने मैच किया हुआ है और इसको इस तरह से हमने राउंड गला बनाया हुआ है और इस पे ये पैच हमने खुद ही लगाया हुआ है क्योंकि ये प्रिंटेड सूट था और ये 2 पैच हमारे पास थे, तो इस वजह से हमने इस पे लगाए हुए हैं। इसके स्लीव को भी हमने सिंपल ही सिर्फ पाइपिंग लगाई हुई है। और ये इसका ट्राउज़र है। ट्राउज़र भी बहुत खूबसूरत लग रहा है, सिंपल ट्राउज़र है। और ये इसके साथ दुपट्टा हमने किस तरह से अच्छा मैच किया हुआ है, ये देखिए इतनी चौड़ी सी लेस लगाई हुई है। और अगर आपको हमारे डिज़ाइनिंग पसंद आ रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए कि हमारी अगली नई वीडियो आपके साथ भरपूर मिल सकें। तो नई नई आइडियाज़ के साथ मिलेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।